MRF यहाँ देखिए लिखल है ना, MRF कंपनी का टायर प्लस ट्यूब दोनों लगा है। टायर का नंबर देख लीजिए आप लोग। और ये मोटरसाइकिल का है, 2 व्हीलर बाइक का है। पूरा पहिया निकल गया, देखिए भी निकल जाएगा पूरा पहिया। तो गाइस देखिए पूरा पहिया निकल गया यार। तो गाइस अभी हम लोग जा रहे थे बेरोड़ी और रास्ते में ही हम और हमारा गाड़ी पंक्चर हो गया। और आज हम लोग राइड कर रहे थे बाइक से, यू कैन सी। और बाइक पंक्चर हो गया है तो वही पंक्चर बन रहा है। तो आप लोग देखिएगा कि पंक्चर कैसे बनाते हैं बाइक का। सो लेट्स बिगिन टू कंटिन्यू माय ब्लॉग। चैनल पे पहली बार है तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिए। देखिए पंक्चर कैसे बनाया जाता है बाइक का। ये भाई साहब हैं जो लगे हुए हैं। देखिए सबसे पहले इसे खोला जाएगा इस टायर को, और इस टायर में ना ट्यूब है। तो देखिए कैसे बनाया जाता है पंक्चर। देखिए गाइस जो जो प्रॉब्लम होगा वो बता रहे हैं। पंक्चर है ना टका जो है भैया होगा टायर में 2000 कैसे खोला जाता है, कैसे रिमूव करा जाता है एक बाइक के चक्के को। फाइनली गाइस देखिए भैया पंक्चर बना रहे हैं और कितना मशक्कत करना पड़ता है पंक्चर बनाने में। रखा हुआ था ये जो गाड़ी जो है ना, रखा हुआ आज ये 5 से 6 दिन बाद पंक्चर। चला के जाएगा बगल में जमा निकाला था उस टाइम में, नहीं देखा था नहीं, उस समय कहाँ पता नहीं चला था। पता ही हमको नहीं चला कि पंक्चर। हम लोग से निकलेगा भर दिन लग जाएगा निकालने में। हम लोगों के निकालेंगे ना भर दिन भी कम पड़ जाएगा। साइकिल का तो पूरा आसान। हाँ साइकिल का तो आसान। साइकिल का तो निकाले भी हैं, खुद से घर पे बनाए भी हैं टीवी कॉल से। बना के लगा होगा दिए, यहाँ से गए रोड पे चला है, उधर से आते हैं गिल्लो हवा खतरा है। आप सभी चालकों को 12/2/2025 दिन सोमवार को समय दिन के 4 बजे से एक ही होलो बोल गाइस बहुत बड़ा फट चुका है ट्यूब। हमारे तो बहुत बड़ा का ट्यूब फट गया। हमारे का ट्यूब फट गया तो पैसा कमाना बहुत मुश्किल है। क्यों चेंज करना चला तो दिए ना पंक्चर में चलाए ना। हाँ उसमें जरा बढ़ कै टका पड़ेगा अपने 350 पड़ेगा। 350 लगा ठीक नहीं होगा वो। बगल बगल में रहता तो कर देते हैं आप। नौ जिले के पास अभी बना के दे देंगे, रास्ता में जाइएगा खत्म। ऐसे वहाँ नहीं लाया कितना पैसा रहता तब न बना।
हाँ? बना दीजिए वही ठोस जैसे बनेगा हाँ? बनता तो कहाँ है वो नहीं बनेगा। ट्यूब अगर अभी हम करवाएंगे बाद में पता चला टायरों फिर देना पड़ेगा, तो ये ना बात है। अभी अगर हम ट्यूब चेंज कर ले और पता चलेगा बाद में जो है ना कुछ दिन बाद टायर मेरा ऐसे भी खराब है, ये टायर भी तब जो ये लगाना ही पड़ेगा। तो गाइस देखिए कहाँ से हवा निकल रहा था इस टायर में। देखिए यहाँ नोजल पे ही ख़राब हो गया। ये जो देख रहे हैं आप लोग नोजल, यहीं से पूरा टायर भी इसका ख़राब हो चुका है। और ये देखिए बाइक के जैसे ना टायर चेंज करेला पड़ता है। ये देखिए जैसे गाड़ी में वहाँ घर में ये देखिए यहाँ से ये पंक्चर बना के रहता है। ट्यूब के जैसे ना नोजल नोजल चेंज कर देना पड़ता है, 3.5 का यही नोजल पे ही ख़राब हो गया है, यहीं से हवा निकल गया है। और टायर भी तक ये पूरा ट्यूब जो है ठीक ही है पूरा ट्यूब, लेकिन ख़राब हुआ है तो सिर्फ और सिर्फ नोजल से। यू कैन सी राइट नाउ। हाँ वही सर, ये नोजल के पास जैसे हाँ, और वो एक्स्ट्रा था। और ये टायर और ये भैया चेंज जैसे ना खराब। यहाँ पे बैठे बैठे जो है काफ़ी देर से जो है हम बैठे हुए हैं यहाँ पे एक गाड़ी का पंक्चर बनाने आए थे। आप लोग देख सकते हैं वहाँ पे बाइक लगा हुआ है, वो हमारे दोस्त का बाइक है। और टायर ट्यूब जो है इनके पिताजी लेकर के आ रहे हैं, फिर सेट करेंगे, उसके बाद फिर हम लोग यहाँ से निकलेंगे। ये टायर ट्यूब थोड़ा सा यूजलेस हो गया, इसका टायर चेंज होगा। वो ट्यूब जो देख रहे हैं आप लोग वो भी यूजलेस ही हो गया। हमारे दोस्त के पिताजी टायर ट्यूब लेकर के आ गए हैं। आप लोग देख सकते हैं ये जो ओमनी दिख रहा है इसी में है। तो चलिए अब गाड़ी फिट उट होगा तब हम आपसे मिलते हैं गाइस। तो बने रहिएगा ब्लॉग में। तो आज का ब्लॉग आप लोगों को काफ़ी इंटरेस्टिंग लगा होगा गाइस। हाँ, हालत ख़राब हो गया यार। बताइए निकले थे घर से कि कुछ और काम से, और यहाँ आने के बाद कुछ और काम पड़ गया। खोल देगा जो तुरंत। वही ना 6 साल का 6 साल में जो टायर बर्बाद हो गया था। 6 साल कम हुआ, टायर के कितना दिन जाएगी। गाड़ी लगने का है। हाँ 35 साल हो गया होगा। 5-6 साल भैया देख लीजिए आगे। ऑर्डर नहीं फिट किया जरा। तो गाइस देखिए एक ऐसा भी पंक्चर बनता है बाइक में, आप लोग देख सकते हैं। ये भी एक तरह से पंक्चर ही बना रहे हैं। और इस पंक्चर में ना आपको इस बाइक की तरह जो है चक्का खोलना नहीं पड़ता है, बस नॉर्मली जाइए और एक मतलब नोकीला टाइप का रहता है, जिसको देने के बाद ये लोग तुरंत बनाते हैं। तो गाइस देख सकते हैं
सही वाला छरवा क्या नाम है, और प्रेम जी का बंगाल बिहार पर है, उसको भी बना बना तो दिया, 80 रुपया लेके दिया। उसके बाद घर में लगाया, घुसिया करके प्रेम जी टायर को खोल के देखिए, चटनी लगाया। अभी चटनी पर चल रहा है। अब ऑनलाइन से टायर मंगा रहा है। से बैसाखी हाँ, थोड़े में तो बात है ना, तो चाल भरेगा। हाँ, कितना दिया है? 40। तो गाइस गाड़ी के पहिए का कोड देखा जा रहा है। हाँ तभी कोई हमारा हाँ है यहाँ है। यहाँ पर सरसों के साथ को हाथे से टाइट किया है। रिंग से टाइट कर देंगे तो कोई दिक्कत? रेट से टाइट क्या है? नट नहीं हो रहेगा ना, कोई दिक्कत नहीं। नट नहीं हो रहेगा, कोई दिक्कत नहीं। घर में भी काम किए ना चाहे अब खाए रोटी का पानी के भागे सब आके पानी बनती। इस गाड़ी का पंक्चर बन चुका है, नया टायर ट्यूब लग चुका है, और ये पुराना वो रहा पुराना टायर, ये रहा ट्यूब, और ये हमारे मित्र और मित्र का ये बाइक। आई होप कि आपको ये आज का हमारा स्ट्रगल वाला ब्लॉग पसंद आएगा। पसंद आए प्लीज़ लाइक करें, चैनल पे पहली बार है तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। हम मिलते हैं आपसे अगले किसी ब्लॉग में। ओके, थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग दिस वीडियो। तो गाइस देखिए, टायर जो अभी नया लगा है उस टायर का प्राइस क्या पड़ा है आप लोग देख लीजिए। ओवरऑल 2300 पड़ा है, टायर के साथ ट्यूब भी लगा है, तो टोटल बिल बना है 1656 का।